देख सकते हैं क्रेटा गाड़ी है, आवाज़ कैसी आ रही है मैं आपको अब दिखाता हूँ कि आवाज़ कैसी आ रही है। इसकी क्रैंक बोल गई है और इंजन इसका खुलेगा। मैं स्टार्ट करवाता हूँ गाड़ी को। ताजी गाड़ी स्टार्ट करना। अरे यार बैग भी तूने यही रख दिया। सुन सकते हैं आवाज़ कैसी आ रही है। बस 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 बंद कर दो। सुन लिए होंगे आप आवाज़ कैसी आ रही है गाड़ी की। अब इसका क्रैंक बोल गया है, अभी इसका इंजन खुलेगा।